ये कहानी शुरू होती है एक बहुत छोटे से अंडे से। इसी छोटे अंडे के अंदर छुपी होती है रेशम की दुनिया। कुछ दिन बाद अंडे से निकलता है एक नन्हा सा रेशम का कीड़ा। ये सिर्फ मलबरी के पत्ते खाता है और तेजी से बड़ा होने लगता है। रात खाना और बस खाना। रेशम का कीड़ा अपनी पूरी शक्ति रेशम बनाने के लिए जोड़ लेता है। अब शुरू होता है जादू। कीड़ा अपने शरीर से रेशम निकलकर अपने लिए एक सुरक्षित घर बनाता है, ककून। इस ककून के अंदर कीड़ा बदल जाता है और बन जाता है एक सुंदर मौत। इसी ककून से मिलता है हमें कीमती रेशम, जिससे बनती हैं सुंदर साड़ियां और कपड़े। एक छोटा सा कीड़ा और उसकी मेहनत से दुनिया को मिलता है रेशम जैसा अनमोल तोहफा।